समझ ला दशरथ मान जी के बोले तब। हाँ हाँ वही वही। दशरथ मान जी के बोले की छाड़न बैठे तो हमरा बड़ी डर लगल। तो लगा कि वापस ही के गाड़ी में बैठ के लिए एक तो उतार ले लफंदर है के लफंदराई कर सब दारू पी रहे ना, देख लेंगे देखा ना गिलास में ही सब ना ना हमने क्या लगा था अभी। अरे अभी बैठा है। अरे यहाँ सब पुलिस तुरंत पुलिस पकड़ लेता है। अभी कॉल कर देंगे तुरंत आ जाएगा पुलिस। हाँ अरे एंटी स्क्वाड बनाना सब धार्मिक जगह ना है। मालदेवता नाम नहीं समझ रही है। धार्मिक जगह पे दारू पिएगा तो भाई उत्तराखंड सरकार बहुत इस सब पे काम कर रहा है। दारू कोई उत्तराखंड वाला लोकल यहाँ वाला नहीं पीता है। वो सब जब बाहर वाला आता ना दिल्ली उल्ली वाला वो लोग सब परेशान क्या हो रही है। अरे शांत रहो। अरे बहुत ऊपर है अभी। अरे तो यहाँ से मोड़ेंगे भी कैसे अब हम तक। अरे आएगा गाड़ी। अरे शांति से चल रहा थी ना, शांति से चल रहा था ना। धीरे धीरे चले। अरे इससे मुझे चौदह पाँच अब तुम देखी कहाँ एकदम पहाड़ी पर चढ़ता है गड़िया। हैं? पहाड़ी पर रुक रहे। एकदम चढ़ जाएगा तो। बहुत डर रही है तुम लोग। अरे घूम देखो तो मजा नजारा। इधर आप उधर चलिए। इन लोग को डर लग रहा है। एक सिंगल मारिए ना गियर। सिंगल के 2 नंबर पे चढ़ाएंगे। हाँ 1 नंबर अरे गाड़ी जब जा एक नंबर 2 नंबर में आराम से चलिए। तब आई मम्मी तो पूरा तो यहाँ थोड़ा पहाड़े मिलेगा। पूरा पहाड़े मिलेगा तो तू तो कहीं नहीं जाएगी फिर बस।